अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हो गए। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक एप्लीकेशन लेके आया हूँ जो मज़ेदार एप्लीकेशन है, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। दोस्तों आपको क्या करना होगा, पहले जाके आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन निकालें। ठीक है दोस्तों, प्ले स्टोर से आप एप्लीकेशन कौन सा निकालेंगे जो आपके चैनल का नाम बनाए, जो आगे देते हैं ना लोग अपने चैनल के लिए, नाम मशहूर करने के लिए और नाम बनाने के लिए। दोस्तों आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर से ये एप्लीकेशन निकालना होगा जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ पे आप जाके ये ओरिजिनल निकाल सकते हैं। प्ले स्टोर पे आपको अच्छा ऐप ये नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको लिंक से निकालना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। हमारा चैनल का नाम है पाक नंबर 1। दोस्तों जैसे कि मैं अपना बना रहा हूँ चैनल का नाम दोस्तों, ठीक है। ये दोस्तों देख रहे हो शुरू होने वाला है। दोस्तों मैं आपको अपने चैनल का नाम बना के दिखाऊंगा। एक मज़ेदार एप्लीकेशन है, नया नया आया है प्ले स्टोर में। दोस्तों आपको क्या करना होगा, जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको लेके जाके यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर पिन डाल रहा हूँ, आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर यस करना होगा, ठीक है दोस्तों। इससे पहले दोस्तों आप यहाँ पर अपने नाम के डिज़ाइन बता सकते हैं, फंक्शन बता सकते हैं, जैसे करना होगा। मैं फिलहाल इस पे दबाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप सिलेक्ट करो जो सा पे, यहाँ पर अपने विचार के कहीं इसके, लेकिन मैं अपना नाम, ठीक है। गैलरी में जाता हूँ दोस्तों, मैं अपना पिक सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे दोस्तों मैं एक यूट्यूब का पिक सेलेक्ट करता हूँ, आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। मैं यहाँ पर ग्रीन कलर का पिक सेलेक्ट कर रहा हूँ और आपको क्या करना होगा, यहाँ पर प्ले का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर प्ले करना होगा, ठीक है दोस्तों। मैं जैसे प्ले करूँगा मेरा वीडियो बन चुका है। यहाँ पर मैं वीडियो अपना देखूँगा, फिर अपने गैलरी में देख सकते हैं मेरे चैनल का सारे फंक्शन दोस्तों आपको फिर यस करना होगा, ठीक है। कर देता हूँ इसको, ठीक है दोस्तों आप अपने फ्रेंड के भी भेज सकते हैं। अपने यूट्यूब, यहाँ पर यूट्यूब दिखा रहा है, यूट्यूब के वीडियो के ऊपर रख सकते हैं। और आप फेसबुक में भेज सकते हैं, वीडमेट में भेज सकते हैं, व्हाट्सअप में भेज सकते हैं, क्रैन मास्टर में भेज सकते हैं, ब्लूटूथ करके शेयर कर सकते हैं। दोस्तों आपको कुछ भी हमारे वीडियो में अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। खुदा हाफिज़ दोस्तों।